Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. It's me Sukman Titka Randhawa. So today I'm going to share the 1 and 2nd syllabus of class 10th. So I have just posted a story on my Instagram that you all want a video for it, and many people just said yes. So yeah, here is this video. So I have just downloaded, here you can see this subject syllabus. So I have total 6 subjects, and mainly I think that you will people have mainly 4 subjects, and computer I think is the optional, maybe. Okay, I really don't know about this. So yes, now let's open one by one all PDFs, and we will just analyze the syllabus. And I have also prepared this one, okay, term 1 syllabus particularly, as well as I have just analyzed this syllabus by writing it on a separate notebook. So yeah, I hope that I will maybe I can give you an accurate idea for your syllabus. So yeah, now let's open the English syllabus first of all. So yeah, I have just opened here the PDF. Let's open the syllabus for class 10th. So yeah, here is the class 10th syllabus. Okay, so yeah, first of all, reading portion. So here the questions based on will be it will be based on the following kinds of answers and passages. Means hame yahan par milenge MCQs in paragraphs ki. Okay, so aage dekhte hain. Next hai writing skills, kyunki hame pata hai term 1 ka hamara aayega MCQs ki form mein. So that's why. And next is writing skills, and writing skills mein hamare paas hai formal letter. Actually term 1 में यहाँ पर हमारे पास है formal letter, letter 2 भी add. Okay, so I really don't know that ना कि ये अगर MCQs की form में आएगा तो ये हमारे पास letters क्यों हैं. So अगर आप में से किसी को पता है तो please comment down below. And yeah, next let's move to the literature part. So here are some chapters that जो term 1 में आने हैं. So first of all, letter to God, Nelson Mandela, two stories about flying from the diary of Annie Frank, and the 100 dresses part 1 and part 2. So basically these are the 6 chapters that are from first flight, and then 4 poems, and after that there are actually 3 chapters from footprints without feet book. And next is the syllabus of term 2. So basically in this term we have 4 chapters of first flight poems and 4 footprints without feet book. Okay, so now let's move to the marks, means weightage. So in the reading section we have 10 marks, then writing 10, writing and grammar both, and then literature 20. Total ho gaye yani ki ek semester mein 40 marks, means that ek semester hoga hamara 40 marks ka, and then we will be having an internal assessment, then grand total will be 50-50. It means that total marks will be of 100 marks. So yeah, I hope कि आप लोगों को English का जो भी doubts होंगे वो भी clear हैं. ठीक है, बस writing का थोड़ा सा doubt है कि ये ना ये हमारे पास MCQs की form में कैसे आएगा. So yeah, we will just है ना, ये अगर आप में से किसी को पता है तो comments में ज़रूर बताना. Next पढ़ते हम लोग maths में. So yeah, now I have opened the maths PDF. So here is the term 1 syllabus for class 10th. बेसिकली इसमें नंबर सिस्टम्स जो ये यूनिट्स हैं हमारे पास, ये चैप्टर्स नहीं हैं. बेसिकली नंबर सिस्टम में आएगा हमारा 6 मार्क्स का. नंबर सिस्टम में मैं आप लोगों को बता देती हूँ, नंबर सिस्टम में हमारे पास है रियल नंबर्स चैप्टर, एंड इफ़ यू टॉक अबाउट एल्जेब्रा, एल्जेब्रा में है हमारे पास पॉलीनोमियल्स, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस एंड टू वेरिएबल्स. एंड अगर देखें हम लोग कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमारे पास ये चैप्टर आता है, देन ज्योमेट्री में ट्रायंगल्स, एंड अगर बढ़ते हैं हम ट्रिग्नोमेट्री में तो वहाँ पर है इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, एंड मेंसुरेशन में एरियाज रिलेटेड टू सर्कल्स, एंड देन स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी में आएगा हमारा प्रोबेबिलिटी चैप्टर. ओके, सो दिस इज़ द बेसिकली द वेटेज ओके ऑफ ईच यूनिट. ओके, कितने कितने मार्क्स के आएंगे. ओके, क्वेश्चन हमारे पास. ओके, नेक्स्ट देखते हैं इंटरनल असेसमेंट जो है ये भी 10 मार्क्स की है, तो ग्रैंड टोटल हो जाएंगे 50-50 मीन्स 100. या नाउ लेट्स मूव फर्दर. सो इसमें जो भी डिलीट हुआ है, सिलेबस रिड्यूस हुआ है, वो बेसिकली जो पिछले ईयर की 10th, जो पिछले ईयर का 10th का बैच था, सेम एज इट इज़ वही चीज़ें जो है रिड्यूस हुई हैं, मीन्स 30%. ओके,
सो हम लोग जो है वो आप लोग यूट्यूब से देख सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ उसके लिए भी सेपरेट वीडियो में डाल दूँगी। नेक्स्ट देखते हैं, आई होप मैथ्स का भी क्लियर है। चैप्टर्स को मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया कौन कौन से आने हैं, एंड वेटेज भी कर दी है। एंड देन लेट्स ओपन द सिलेबस ऑफ SST। ओके, सो हियर इज आवर PDF ऑफ सोशल साइंस। ओके, सो हियर इज द PDF ऑफ फॉर क्लास 10th। ओके, सो इफ यू नॉट गेटिंग द PDF, सो यू कैन जस्ट गो टू द वेबसाइट ऑफ CBSE। ओके, आप लोगों को वहाँ पर मिल जाएंगी PDFs। सो या फर्स्टली टर्म वन में जो है हमारा टर्म वन का पेपर होगा 40 मार्क्स का, एंड टर्म टू का भी 40 मार्क्स का होगा। ओके, सो हमारे पास है नंबर ऑफ पीरियोडिक्स, ऐसे ना वो बताया गया। इन बुक्स में से हमारे पास 12 मार्क्स का आएगा। ओके, मार्क्स यानी कि 10-10 के आएंगे। ओके, उसके बाद देखते हैं नीचे जाते थोड़ा सा, ये हमारे आ गया है रिड्यूस सिलेबस, जैसे जो भी चैप्टर्स ना सिलेबस जो भी रिड्यूस हुआ है। ओके, एंड देन जो भी मैप्स हैं, मैप्स इसमें आएंगे बेसिकली ज्योग्राफी में जो चैप्टर नंबर 1 है दैट इज़ रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, इसमें आएगा हमारे पास जो सॉइल की टाइप्स हैं उसके रिलेटेड आएगा। एंड देन वाटर रिसोर्सेज जो चैप्टर है उसमें से बस मैप्स ही हमें आने हैं, अदरवाइज़ ये हमें बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर बिल्कुल भी नहीं करना है चैप्टर को। ओके, बस इसकी थियोरी पढ़नी है हमें पीरियोडिक्स के लिए। ओके, सो इसके चैप्टर्स हैं, फर्स्ट है राइज ऑफ नेशनलिज्म इन यूरोप, हिस्ट्री का चैप्टर, एंड ज्योग्राफी का है रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, एंड थर्ड इज वाटर रिसोर्सेज, इसका बस हमें मैप करना है बोर्ड्स के लिए, अदरवाइज वी जस्ट हैव टू प्रिपेयर इट फॉर द पीरियोडिक्स ओनली, नॉट फॉर द बोर्ड्स। एंड देन चैप्टर नंबर 3 इज द एग्रीकल्चर, देन पॉलिटिक्स मीन्स सिविक्स, पावर शेयरिंग, फेडरलिज्म, इकोनॉमिक्स, डेवलपमेंट सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी। आफ्टर दैट वी हैव द मैप वर्क। ओके, सो जो चैप्टर है वाटर रिसोर्सेज, उसमें भी डैम्स जो हैं हमें नेम दिए गए हैं वहाँ पर, उसे हमें लोकेट करना है। देन फोर्थ इज़ एग्रीकल्चर, मेजर एरियाज ऑफ राइस एंड वीट, या कहाँ कहाँ पर इन क्रॉप्स को पाया जाता है, यानी कि यहाँ कहाँ कहाँ पर ये ग्रो होती है। एंड देन लार्जेस्ट और मेजर प्रोड्यूसर स्टेट्स ऑफ शुगर केन, टी, कॉफ़ी, रबर, कॉटन एंड जूट। ओके, सो यहाँ पर भी हमारे पास वही सिलेबस दिया हुआ है मैप्स का। ओके, सो या नाउ लेट्स स्क्रॉल डाउन मोर, और हमारे पास ये टर्म टू के आ जाते हैं कुछ, है ना, मैप्स। और टर्म टू की अगर हम बात करें, यहाँ पर हमारे पास सिलेबस है टर्म टू का नेशनलिज्म इन इंडिया, मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड, और द एज ऑफ इंडस्ट्रियलिस्ट, यानी कि इन दोनों में से आपको जो मर्जी प्रिपेयर कर लेना है। पीरियोडिक्स के लिए दोनों, हमें दोनों को बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर बिल्कुल नहीं करना है। ओके, सो ये आएंगे जस्ट पीरियोडिक्स में। ज्योग्राफी, मिनरल्स एंड एनर्जी, इसका मैप आएगा, अदरवाइज ये पीरियोडिक्स में हमें रिवाइज करना है, नॉट फॉर द बोर्ड्स। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, लाइफ लाइन्स ऑफ नेशनल इकोनॉमी, पॉलिटिकल पार्टीज, आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, या एंड दीज आर द मैप, दिस इज द मैप वर्क फॉर टर्म टू। ओके, सो यू कैन डाउनलोड इट इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, आई हैव जस्ट गिवन द लिंक। ओके, या नाउ लेट्स मूव टू द अनदर सब्जेक्ट, आई एम जस्ट गोइंग टू ओपन द सिलेबस ऑफ साइंस। आई थिंक इज द लास्ट PPT, लास्ट PDF दैट वी आर जस्ट गोना एनालाइज। ओके, सो हियर इज द लास्ट 10th कोर्स स्ट्रक्चर, बेसिकली इट्स द एवोल्यूशन स्कीम दैट हाउ दे आर जस्ट गोना एवेल्युएट दिस ईयर। सो बेसिकली फॉर द टर्म 1, लेट मी फर्स्ट ओपन इट फ्रॉम हियर। सो या इट्स फॉर साइंस टर्म 1, केमिस्ट्री जो है हमारी 16 मार्क्स की आनी है, फिजिक्स 14 एंड बायोलॉजी 10 मार्क्स। केमिस्ट्री के जो 3 चैप्टर्स है, केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस, एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। देन फिजिक्स का आएगा लाइट, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, एंड नेक्स्ट ह्यूमन आई एंड कलरफुल वर्ल्ड। देन बायोलॉजी में हमारा आएगा लाइफ प्रोसेसेस। सो इन टर्म 2 वी हैव 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 चैप्टर्स, एंड यहाँ पर है 1, 2, 3, 4, 5, 6 चैप्टर्स। सो केमिस्ट्री का आएगा चैप्टर नंबर कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट, एंड हाउ डू ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस, हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन एंड आर इन्वायरमेंट। एंड चैप्टर नंबर 16 है वो सेम में बस असेसमेंट के लिए ही प्रिपेयर करना है। सो यार यहाँ पर जो भी हमें सिलेबस के बारे में दिया हुआ, ये रिड्यूस सिलेबस है, यू कैन जस्ट गो थ्रू द वीडियोज दैट आर अवेलेबल ऑन यू।
YouTube. Okay, so these are the practicals. Practicals should be conducted concepts taught in the theory classes. So term 1 के कुछ यही है हमारे पास practicals, so उनको हम लोग बाद में देखेंगे. अभी बस हम लोग chapters को देख रहे हैं. Internal choice would be provided. हमारे पास जो questions होंगे term 2 में उनमें हमारे पास कुछ internal choices भी होंगी. Then internal assessment जो term 1 and term 2 में जो है 10 marks each means 20 marks की हमारी assessment हो जाएगी. And periodic assessment will be of 3 marks, multiple assessment will be of 2 marks and subject enrichment means practical work, it's of 3 marks. And next is portfolio, it will be of 2 marks. So yeah, this is the, I hope this video will be helpful. And now let's analyze this as well. Oh, okay. So here one chapter is actually missing, that is Anne Frank. Okay, Anne Frank by chapter missing, I miss it, by mistake should get. So next है हमारे पास term 1 का syllabus है. First slide के chapters हमारे पास ये वाले होंगे poems and footprints without feet, maths के सारे chapter and SST के and then science. यानी कि term 1 का full syllabus हमारे पास यहाँ पर है. You can just take a screenshot of this and make sure to add that chapter Anne Frank. Okay, so yeah. So this is today's video. I hope you all have enjoyed. Then make sure to give this video a big thumbs up and just make sure to subscribe this channel. Do comment down that aapko kya hona pata hai ki writing portion iska kis tarike se aana hai. So make sure to comment that below and we will meet you in the next video. Till then take care and bye bye.